ब्लूटूथ से म्यूजिक को प्ले कर सकते हैं। सेकंड है यूएसबी के थ्रू अपने म्यूजिक को प्ले कर सकते हैं। और थर्ड है RCA जैक के थ्रू आप उसको इनपुट साउंड दे सकते हैं। सब वूफर के साथ 2 सैटेलाइट स्पीकर दिए गए हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और देखने में बहुत सुंदर लगता है। और इसकी म्यूजिक सिस्टम और साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त है और ये बहुत ही अच्छी साउंड लेकर के आता है और बहुत अच्छी साउंड के साथ ये प्ले होता है। अलग अलग शॉपिंग साइट अलग अलग रेट में दे रहे हैं। अमेजन की बात करें तो 5000 से 4500 के रेंज में देती हैं। फ्लिपकार्ट की बात करें तो 5000 में। बट हरमन की जो अपनी ऑफिशियल साइट है वहाँ पर ये 3999 में ये अवेलेबल करा रहे हैं। तीनों शॉपिंग साइट के डिफरेंट प्राइस अवेलेबल हैं।